सो एवरीवन, तो मैंने बाय की है एक पुरानी साइकिल। तो हम इसको करेंगे पेंट। इसकी कुछ चीज़ें जो ख़राब है उसको हमें पहले सही करना है, फिर बाद में पेंट करेंगे। जैसे आप देख सकते हैं इसकी गद्दी की हालत और साइकिल की हालत, सस्पेंशंस ये ख़राब है। कलर भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, देख सकते हैं आगे सस्पेंशन इसकी जो सील है ये भी मैंने इसमें पानी डाल दिया ताकि ये लगेगा तो काम करना है ऐसे ही। मैंने इसको हल्का सा लगा कर इसको वहाँ का ये भी कैसे कर दिया था। इसका जो इसके ऊपर जो होल बना है एलकी का वो भी लगेगा बेल्ट की। याद है इसको डाल दूँगा। बारीक नूडल्स से सारी इसका अंदर बिल्कुल एक नया आ रहा है सर दे रहे हैं कोशिश करें सेट करते हैं। टाइम लगता है बकरों तक मौसम हैंडी क्लॉक खोल प्रेशर देने से ये वहाँ पास नहीं सकता था। मैंने ऑलरेडी इसमें ऑयल ताकि ये थोड़ा लूज हो जाए। यहाँ इसकी जो किसी आदमी ने बोलते हैं ना वो बहुत ज़्यादा जानते हैं इसकी इसको नहीं नहीं इसकी उसको चेंज कर हेड का टाइम था नहीं दिस
नेक्स्ट डे जो था वो सब ऐसे ही इसके जो सस्पेंशन में जो रस्ट लगा हुआ था उसको ऐसे पेपर से अच्छी तरह से निकल लिया था, वो साफ कर ग्राइंड ये तो मैंने अलग कर दिया ताकि आसानी से नहीं सब रखा इसके इसकी काम तो नहीं कर रहा था लेकिन इसका सही नहीं लगा तो मुझे कहीं अगर मालूम मिले तो चेंज कर देंगे, लेकिन अभी नहीं से काम चलाते हैं। बाकी काम तो ठीक ठाक कर रहे हैं, कुछ करने का बस स्क्रीन में डालूंगा ज़्यादा जो सुई में चलते हैं इसलिए मैं कहीं पर अच्छी तरह से टाइप उसके चेक करने के लिए अच्छा पर कलर दिखा दूँगा वीडियो तो मैं लुक